नमस्कार दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूँ एक खांसी के सिरप पे जो ये बहुत ही अच्छा काम करता है। और ये कैसी भी खांसी हो, सूखी हो, बलगम हो या गले में खरांश हो, तो ये सबके लिए सिरप है डाबर हनी टच। ये डाबर कंपनी बनाती है और ये खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। और इसकी अगर बात करें तो ये 100 ml का सिरप आता है और इसकी MRP 99 रुपये है। और ये सूखी खांसी हो या बलगम हो या गले में खरांश हो, जुखाम हो, ये सब में काम करता है। इसका सेवन कैसे करना है? इसका सेवन 2 ढक्कन सुबह शाम। और इसमें मिला क्या है, इसमें हनी है, तुलसी है, मुलेठी है। इस तरीके से इसमें कई आयुर्वेदिक चीज़ें मिली हुई हैं जो खांसी को तुरंत आराम देता है। और इसको पीने से आपका खांसी अगर पुराना हो वो भी सही हो जाएगा। और ये बहुत स्वादिष्ट है पीने में, और छोटे बड़े बच्चे चाहे जो इसको पी सकते हैं। और ये 100% आयुर्वेदिक है और ये आयुर्वेदिक सिरप है। तो दोस्तों, डाबर हनी टच खांसी के लिए एकदम बहुत अच्छे सिरप है। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर।